दोस्तों, आज हम कुछ रिपेयर करने वाले हैं, एक क्लॉक। तो देखते हैं इस क्लॉक को कैसे रिपेयर करना है। पहले इसमें बहुत सारे स्क्रूज हैं, देखिए। तो अभी इसे हम लोग खोलेंगे। घुमाओ घुमाओ घुमाओ, सारे स्क्रू निकाल देंगे। घुमाओ घुमाओ घुमाओ, ऐसे ही सारे स्क्रू निकाल के आगे का फ्रेम निकालेंगे और फिर जो मिसिंग नंबर है वो लगाएंगे। 12, 9, 10, 11, 3, 12 नहीं 8। अब हम लोग इसके हैंड्स लगाएंगे। अब ये क्लॉक के बैटरी चेंज करेंगे, न्यू बैटरीज लगाएंगे। घुमाओ घुमाओ और स्क्रू निकालो। अब न्यू बैटरी डालेंगे, इसके स्क्रू वापस से लगाएंगे। घुमाओ घुमाओ घुमाओ। अब हम लोग का वॉच क्लॉक रेडी है। अब हम लोग इसको अच्छे से इसको घुमा देंगे।